हाँ, तू मो पाखरे बसिथिलु, निजठु भी अधिक मते भल पाउथिलु, किंतु आज से सब मुहूर्त को मने पकेले भी कष्ट लगे। कहीं ना तो नजर धोकेबाजर अभिनय करुली मु चाहिले भी तोते निजर कर पारि न थांती। जानिनी तो कथा भारी मन पड़ुछि, सत कहूछि तो कथा भारी मन पड़ुछि।